सो हमारा बॉनफायर इज़ रेडी और ये मेरे हस्बैंड ये भी रेडी हैं। सो हम लोगों ने यहाँ पे अपना बॉनफायर स्टार्ट कर दिया है और अब हमारा जो रात का मूड है वो स्टार्ट हो गया है। सो देखते हैं क्या होता है। इट्स अ नाइस एक्सपीरियंस इन वाइल वी आर कैंपिंग, क्योंकि बहुत ही टेस्टी खाना बना था जो कि हमने बनाया था आज पत्ता गोभी की सब्ज़ी और बंस थे हमारे पास, तो हमने उसका यूटिलाइजेशन किया और इट्स वेरी यम्मी। मज़ा आ गया बाय गॉड कैंपिंग करके। सो हर्ष कैसा लग रहा है? मज़ा आ गया कसम से। फर्स्ट एक्सपीरियंस विद यू, एपिक। मेरे साथ हो तो एपिक ही रहेगा। नाइस कॉम्प्लीमेंट है। गुड नाइट। गुड नाइट।